तो ये रही टायर और क्या अवस्था जो हम नहीं डाले थे बाइक पे। फ्रेंड्स आज रही हमारी बाइक की टायर, तो चलो अभी बाइक पे लेकर के चलते हैं। ये टायर तो ये जाएगा अपनी बाइक पे, तो अभी आप सबको दिखाते हैं। सो है एवरीवन, वेलकम बैक आवर न्यू ब्लॉग्स। तो आज जाने वाली बाइक पे टायर, तो कल वाले ब्लॉग में आप सबने देखा होगा कि टायर जो है फट चुकी है। तो फ्रेंड्स तो आज जाने वाली है अपनी बेबी पे एक नई टायर, तो जो चेंज करेंगे ये टायर जाएगा इस पे। तब ये चेक कर लो कैसी लगेगी। तो फ्रेंड्स अभी जो है खुल रही है टायर, तो हम दिखाते हैं आप सब। ये टायर निकलने के बाद इसमें जाएगी आज नई टायर। चेक करो गाइस कपलिंग रबर का अवस्था जो हम नहीं डाले थे बाइक पे, साला फट के नाश हो चुका है। ये चेक करो गाइस टायर जो अभी। तो फ्रेंड्स अभी हम टायर को खोलते हैं, टायर फिट करते हैं, आप सबको दिखाते हैं। पहले हम टायर निकालते हैं, तो चलो अभी बाइक पे चलते हैं हम। तो टायर जो भी निकल चुके थे हम टायर डालते हैं। तो गाइस अभी रात हो चुकी है, तो अभी जो है कंप्लीट हो गया टायर। तो ये चेक करो दिखाते हैं आप सभी। अभी इसमें हवा जो है नहीं डाला है, टायर फिट करने में तो बहुत ही ना गाढ़ा होगा गाइस। 140 नंबर आप जो भी लगवा सकते हो। तो ये चेक करो, इसको हम अब फिटिंग करते हैं हवा डाल के। तो ये चेक करो गाइस टायर जो फिट हो चुकी है, पूरा का पूरा लेवल मिल चुका है। तो इसको फिटिंग करने में बहुत ही मेहनत करनी पड़ी। तो चलो बाइक पे लगाते हैं, पीछे रही बाइक, चलो लगाते हैं। और फ्रेंड्स आज फिर से जो है खर्ची बढ़ गई गाड़ी में, तो ये चेंज करना पड़ा, ये चेंज करना पड़ा, टायर चेंज, बहुत मोटी खर्ची आ गई आज।